नुआपड़ा पुलिस द्वारा 9450 कप सिरप जबत सह अहमदाबाद दुई किंग पिन गिरफ होती। गिरफ अभियुक्त हेले गुजरात अहमदाबाद सहर काठुआ गाँव फर्माको हेल्थ केयर कंपानी भवेश जीवन एवं चंडीगढ़ सुमित कुमार। एने आयोजित सांबादिक सम्मेलन में सूचना देते एसपी विनीत अग्रवाल। एसपी विनीत अग्रवाल नेतृत्व में पुलिस दुईटी टीम अहमदाबाद और चंडीगढ़ में पहुंची नकली कप सिरप तैयारी करुवा अभियुक्त भवेश जीवनी को गिरफ करने सह 9450 कप सिरप को ठाब कर नुआपड़ा पुलिस। से भली नकली एस्कफ कंपानी लेवेलिंग स्टिकर तैयारी करुवा अभियुक्त सुमित कुमार को चंडीगढ़ गिरफ करा जायछि। गत 22 तारीख छत्तीसगढ़ रायपुर सहर दे नुआपड़ा कोमना अभिमुखे बहुमात्रा रे बेआईन कप सिरप आसुथुबा टाटा एसी को धरिबा सह 4 जण अभियुक्त को गिरफ करिथिला नुआपड़ा पुलिस। जनवरी रे हमें नुआपड़ा केस नंबर 13/20 रजिस्ट्रेशन करथिलु जो एज पर द रिलायबल इनफॉरमेशन हमें खबर पाइथिलु कि रायपुर रु गोटे टाटा एस व्हीकल रे किछि इलीगल कप सिरप आसुची जो कि कोमना जाई थांता वाया नुआपड़ा से दिन हमें सही मोर देन 8000 बॉटल्स ऑफ कप सिरप इलीगल कप सिरप सीज करथिलु।